टिफिन नहीं तो है गाइस गुड इवनिंग एंड जय जगन्नाथ। तो वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस बर्तमान अच्छी बालेश्वर में आपण समस्त को दुर्गा पूजार हार्दिक अभिनंदन और शुभेच्छा। पवित्र दुर्गा पूजा उपलक्षे फाइनाली आम आज जाऊँ संबलपुर मुझे दुकान ने आ बर्तमान टाइम है इवनिंग 5टा राइट। आगे बाड़ी खेल आसूँ आगे बाड़ी खेल आप देखी दूँ गाँव में बाड़ी खेल हुए ये बाड़ी खेल कम झगड़ा बेसी हो आगे देखी दूँ कमी बाड़ी खेल होगी। बाड़ी खेल तो देखले कि बाड़ी खेल ये बाड़ी खेल कम झगड़ा बेसी बट आम से इग्नोर कर आम जा आम जगह को जेटा आम जाऊे बहुत दिन कहीं इच्छा था संबलपुर जी हीराकुद डैम जी समलेश्वरी माँ को दर्शन करी आज फाइनाली भी से मो आशा पूरण हो धीरे धीरे सब विश भी मो पूरण हो चलती आपन को जब भल पाया सपोर्ट से देते भाई मान भल पाया तो विश भी सब पूरा हो। तो बर्तमान तो गाइस अच्छी मो दुकान पाखे यहाँ मोबाइल दुकान बर्तमान बाड़ी खेल बंद अच्छी। तो मु मो भाई 4 भाई आइबे तो 6 भाई आम जाऊँ टोटाल मो भाई मान जाऊँ संबलपुर। तो पूरा जर्नी गाइस पूरा वीडियो देखिए आपको वीडियो को पूरा गाय वॉच करूँ और जो चैनल को सब्सक्राइब करना तो प्लीज सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को लाइक कर दे। तो चलता बेसी लैंड करके वीडियो को स्टार्ट करवा। पहुँचे बालेश्वर रेलवे स्टेशन एटा बालेश्वर रेलवे स्टेशन आम मतलब बैग फैग सब धरिकी पलैस आम ट्रेन अच्छी ट्रेन आम यू जा कटक कटक रू राति 10:30 अच्छे आम संबलपुर ट्रेन। तो सही गाय एकाथर जा संबलपुर तो पूरा जर्नी पूरा लास्ट जाए वीडियो देखू आ बालेश्वर स्टेशन बर्तमान बहुत वीडियो अच्छी आगे सुला फुला खाई दौचे आइगा भाई आउ 2टा भाई जाइछन बुट फुट फेरते सब जाइछन एक्सचेंज करते। तो जीवा गाई देखा पूरा वीडियो आपको पूरा लास्ट जाए देखू चलते जीवा आउ। बर्तमान आम आने टिकट काटते टिकट ये काटा आम काटा ही नहीं ये क्या है गजब बेइज्जती है जिन धरे भाई आम चलुचे धरे ये बर्तमान पूजा हो दुर्गा पूजा ये माँ को जुआर होपर जीवा। तो गाइस बर्तमान जी आम आर प्लाटफर्म को आर पटे बर्तमान आम ब्रिज चल चली जाऊे आर प्लाटफर्म को जा आम ट्रेन लागू से चढ़ी आम जा कटक कटक रू 10:30 बेले आम ट्रेन अच्छी से धरिकी सीधा संबलपुर। तो चलते जीवा सामने गाइस पेट्रोल गोटे ट्रेन लगी यहाँ पेट्रोल टैंक। तो ये गोटे गाइस ट्रेन लगी खाली पेट्रोल भर्ती अच्छी आम ट्रेन टा गाइस सेटा आसूची। तो एटा गाइस वाला एक्सप्रेस ट्रेन टा आमर गाइस या परे अच्छी बर्तमान एलाउंस सब चली आउटे ट्रेन है जोटा आम जीवा जोटा जो कटक यहाँ तो गाइस एक्सप्रेस था से ठिया बहुत इच्छा था संबलपुर जा फाइनाल से इच्छा भी पूरण हो गला।
गाइस फाइनली आम ट्रेन आसी एटा पछाड़ा आसी तो ये ट्रेन गाइस आम जा एटा गाइस पहुँचीगला तो गाइस ये ट्रेन बर्तमान आम जा आउ केमती लोक दौड़ुन देखो तो आम सेकेंड बगीरे चढ़वा लोक पूरा गाइस तो चलते जल्दी जल्दी जा गाइस बर्तमान आम बस सब ट्रेन ने ट्रेन बहुत जाम आउटे सीट गाइस सीन है मो पहला ट्रेन आसला तो गोटे स्लोमो वीडियो बनाऊली आउटे दुईटा लेडीज पुलिस आसिक मतलब से वीडियो डिलीट कराइले बट किसी ना गाइस ट्रेन तो बस यहाँ जीव ना कटक कटक पहुँचे 8:30 8टा पहुँचे तापर से टिकट कर ट्रेन टिकट करके सीधा जा संबलपुर तो चलते गाइस बर्तमान ट्रेन पूरा जर्नी मजा नब तो गाइस बर्तमान आम 5 जन जाऊे 5 जन किए जाऊे फास्ट पुलारे जाऊँ क्या बोला तूने? मान पुलार ना सब भाई बुझे होचन खर्च आटा राम भाई एटा आमर श्रीकांत भाई एटा मैनेजर बाबू एटा आम श्रीकांत भाई एटा आम दीपू भाई आई पिलाटा मेन पिला जे मत नहीं जाऊँगी तो थैंक यू भाई नहीं जीवार धन्यवाद गोटे हाथ मन से खराब रास्तार जन कह एत खर्च कले सारा गोटे हाल कहलानी ये बहुत सीन ये कहला पूरा किस फोन एलाउ नहीं कैमेरा फैमेरा एलाउ नहीं बाकी कहीं मुझे देखते पाइनि ये कैमेरा किसी लिखाई कैमेरा एलाउ नहीं वीडियो एलाउ नहीं किसी लिखाई माने जेटा मुझे वीडियो बनाऊली से दुईटा लेडीज पुलिस आइले वीडियोटा से वाले नहीं सब डिलीट कराइले किसी ना दुईटा क्लिप खाली डिलीट होती स्लोमोर से ट्रेन वीडियो क्लिप डिलीट होती आउ सब वीडियो कैसे अच्छी टोटाली वीडियो आपको देखेबी कहीं भी लिखा है कैमेरा वीडियो एलाउ नहीं कहीं लिखा है आसी डिलीट कले मो इच्छा आपको गाइस पूरा मो वीडियो ये देखेबी सब आम ट्रेन जर्नी स्टार्ट हो टोटाल काली सका आम पहुँचा संबलपुर तो यहाँ ट्रेन जर्नी पूरा स्टार्ट है तो चलते बर्तमान ट्रेन जर्नी पूरा मजा नवा मोर गाइस लाइफ रे फर्स्ट टाइम जे पूरा दिन ट्रेन माने ना पूरा राति ट्रेन काटी शाबाश बेटा बहुत बढ़िया मुन्ना कहे गाइस राति ट्रेन काटनी आज राति ट्रेन काटनी देखा कि एक्सपीरियंस केमती गाइस मुझे कहबी आपन चलते जीवा गाइस बर्तमान आम ट्रेन जर्नी स्टार्ट हो गलानी टोटाल एना जे ट्रेन में बसले सीधा 9:40 ओल्वा आम कटक से बस धरिकी सीधा जीवा संबलपुर तो यहाँ खाली गाई ट्रेन जर्नी चलवा आ कि ना तापर गाई देखा से कटक ओल्लिकी कहीं खाइबा ट्रेन जर्नी तो पूरा चलवानी आम कटक ओल्लिकी गाइस कहीं खाइबा क्या आम 9:40 से ओल्वा 10:30 ट्रेन अच्छी तो घंटे भर जेडी खाईदवा तापर आउ थे ट्रेन में बसिक सीधा जा संबलपुर तो बर्तमान खाली गाइस ट्रेन मजा यहाँ खाली ट्रेन जर्नी जीव आ कि ना देखा कि गोटे खियापिया करवा तो चलते बर्तमान ट्रेन जर्नी मजा नब गाइस बर्तमान आम पहुँचले भद्रक या पर जाजपुर तापर कटक दुईटा स्टेशन पर गाइस आमर स्टपेज अच्छी तो बर्तमान तो गाइस लोक सब चढ़ुन आगे बर्तमान ट्रेन 10 मिनट ठिया हम आम गाइस कटक प्राय पहुँची जा 9:30 भितर गाइस सीधा ब्लॉग आम कटक स्टार्ट हम तो चलते सीधा कटक गाइस फाइनली आम पहुँचे कटक आ बर्तमान आम अच्छे कटक तो ये ट्रेन बर्तमान जीव सीधा चेन्नई बट आम स्टेशन कटक आम बर्तमान कटक ओल्लैचे तो यहाँ गाइस बर्तमान जी आम किसी खाइते खाई खुआकी बाहर खाइते खाइते जीवानी खाइते जीवानी सत्य खाइते जाने उपास रहेगा आज क्या सोच है रे तेरी मानना पड़ेगा निकल जा नहीं तो मैं इसको भी नहीं छोड़ूंगा निकल निकल भगवान मेरा सबर छूटा जा रहा है छोटा नाम है जाड़ी किसी हमको देखिए फोटो उठू चल झूठा तो गाइस बर्तमान आम जा कि खाइते खाई खुआकी आउ थे कटक ट्रेन धरिकी सीधा जा संबलपुर तो चलते बर्तमान किसी खाईदवा तो गाइस मैंने खाली कथा होती नहीं ये बेसी कथा हो तो बर्तमान गाइस ट्रेन भी छाड़देला आमर सबुआडे लोक
बहुत जोर गाइस भोक लगा बर्तमान टे खाईदे आ संभाली हेनी एना क्या राति सारा किसी खियापिया ना कि नहीं भी जा तो चलते बर्तमान जा बेस लेट करवानी आ मात्र अध घंटे टाइम अच्छे तो जल्दी है खाई किसी नहीं कि पलैबा सीधा आम सब मोहर बिरियानी मगेची सब साधा मगेच तो बर्तमान तो गाइस होटेल अच्छे ये खाई खाई जा हाँ हेलो खाइबार ठीक अच्छे तो गाइस बर्तमान बिरियानी आसाई बर्तमान खाई देखा केमती लगुच बिरियानी ठंडा अच्छी बर्तमान ढाल दबा टे खाईदबा खाइता तो गाइस फाइनली आम खाई सारी बर्तमान आम अच्छे कटक स्टेशन में आम ट्रेन टी लेट्रे चलती गाइस आइब तपस्विनी एक्सप्रेस 10:40 आउे गाइस से ट्रेन आइब और खाइबार कथा गाइस मत बिरियानीटा सब ठीक ठाक था खाली आउटे गरम हबार था बट एम सब सादा मिलगा पूरा भल लगला तो गाइस बर्तमान अच्छे आम ट्रेन ने आई ट्रेन टा तपस्विनी एक्सप्रेस अवस्था देखिए जंकार गोड़ स्विच आई अवस्था गाय देखो तो गाय से तपस्विनी एक्सप्रेस आम संबलपुर प्राय 4:30 बेले पहुँचेब तो गाय आज वीडियो बेस लंबा करवानी क्या सुईते हम शुईकी काली सका पुणी संबलपुर ब्लॉगिंग करते हम आ मोबाइल चार्ज भी नहीं तो गाय आज वीडियो ये एंड करवा आप देखा नेक्स्ट ब्लॉग रे और नेक्स्ट ब्लॉग गाइज आम संबलपुर हम एवं गाइज चैनल को सब्सक्राइब करदे और जो वीडियो आपको भल लगे तो वीडियो को प्लीज लाइक करदे तो ये गाइज बाय बाय टेक केयर एंड जय जय।